इसकी मुंडी भी ले ले। मुंडे भी ले ले भैंस की। ये थी वो तेरे सेठ को भेज देना उधर इंटरनेट। आपको भेज दूंगा व्हाट्सएप पे। ये गासो कसं निकाल देना उसकी नट रोड खुल्लू खुल दो। देखा देखा आई अच्छा कसं निकाल अंधार है वो खड़ी रहती है। बैठना नहीं पड़ता ना उसके पास। कहीं इनके पास भी नहीं बैठना पड़ता है। आदत पड़ गई।